दोस्तों, एक चमत्कारी बत्तख बहुत सारे सोने के अंडे देती है और एक कबूतरी अपनी खोली में बहुत सारे सफेद अंडे देती है। कुछ दिनों बाद अंडों से छोटे छोटे चूजे निकलते हैं। एक दिन बत्तख और कबूतरी दोनों बाजार जाती हैं अंडे बेचने। इधर एक डरावनी मकड़ी कबूतरी के घर में घुस जाती है और बच्चों को खा जाती है। एक छोटा बच्चा सारी बात अपनी माँ को बताता है। यह बात सुनकर माँ रो देती है। फिर बत्तख उस मकड़ी से लड़ाई करती है और उसे मार गिराती है। फिर बत्तख रोने लगती है क्योंकि किसी ने सब्सक्राइब या लाइक नहीं किया।